हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल अंकित स्टडी लाइफ। तो दोस्तों, एसएससी सिलेक्शन पोस्ट फेज़ 9 के आपके टाइपिंग टेस्ट के या स्किल टेस्ट के एग्ज़ाम डेट आ चुकी है और उसके एडमिट कार्ड भी जल्द ही रिलीज़ हो जाएंगे। या तो मैं आपको ले चलता हूँ ऑफिशियल वेबसाइट पे और उसके नोटिस पे क्या नोटिस आया है आप देख सकते हैं। यहाँ पर एसएससी सिलेक्शन पोस्ट ईआर रीजन से ये नोटिस आया है। तो आप देख सकते हैं, दिस रिगार्डिंग टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ मल्टीटास्किंग स्टाफ के ये आपके टाइपिंग डेट आई है। यहाँ पे इसका ये कोड देख सकते हैं आप, ER 103-21। तो इसकी जो आपका टाइपिंग डेट है, यहाँ देखिए, टाइप राइटिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ मल्टीटास्किंग स्टाफ विल बी हेल्ड ऑन 19 मई 2023। 19 मई 2023 को ये आपका टाइपिंग टेस्ट होना है और ये आपका एड्रेस दे रखा है, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ईस्टर्न रीजन, 8th फ्लोर MSO बिल्डिंग, निज़ाम पैलेस, 234/4 AJ बोस रोड, कोलकाता। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन कैंडिडेट्स का आपका ये टाइपिंग टेस्ट होना है और टाइमिंग वगैरह यहाँ पे दी हुई है। और तो आप अपना डेट चेक कर लें। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। और जैसे जैसे आपका ये इन्फॉर्मेशन आती रहेगी एसएससी सिलेक्शन पोस्ट 9 और 10 के बारे में, तो मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूँगा अपने चैनल के माध्यम से। तो दोस्तों, मुझे सपोर्ट करें प्लीज़, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है छोटी छोटी वीडियो बनाने में भी, कम से कम 4-5 घंटे लग जाते हैं। तो मैं आपको अपडेट करता रहूँगा टाइम से टाइम। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। थैंक यू। जय हिंद।